ये लैपटॉप डेड है पूरा तरह से। खोल के रखा मैंने, खोल दिया, स्क्रू सब खुला हुआ था। ये देखिए कितना सारा धूल मिट्टी लगा हुआ है लैपटॉप, ठीक है। और ये केडी है जो खोल के रखा था, बोला मैंने। ये लैपटॉप स्क्रू सिर्फ खुला हुआ है, बाकी भी बोर्ड निकाला नहीं है मैंने, ठीक है। ऊपर का जो कवर था वो स्क्रू खुला हुआ था तो निकल गया इजीली। ये भी जैसे सारी चीज़ें खोलना होगा, जैसे एक एक जितना भी केबल है, सारे का सारे केबल, जितना केबल है ये सब फीता केबल बोलते हैं इसके, या तो अपना अपना नाम से कोई भी बोलता है कुछ भी। ये सारे केबल जो है वो सारे के सारे निकाल देंगे। और अरे भैया, एक हाथों से कैमरा पकड़ना, मोबाइल पकड़ना सॉरी, और एक हाथ से ये लैपटॉप डिसेबल करना भारी पड़ जाता आदमी को, बहुत सुविधा नहीं होता खोलने के लिए। हाँ, ये वाईफाई कार्ड है, ठीक है। अब देखेंगे, हाँ ठीक है। ये रहा मदरबोर्ड, और इसको रिपेयर करना, डेड है बोर्ड, चालू नहीं हो रहा है। और ये देखिए मोबाइल है उतना अच्छा कैप्चर नहीं कर रहा है यार। ठीक है, ये धूल मिट्टी काफ़ी लगा हुआ, इसका मतलब है कि बोर्ड में मुझे फिजिकली कुछ दिख जावे तो अच्छा बात है। कुछ फिजिकली मिल जाए तो अच्छा बात है हमको। तो मेरे खुली आँख से कैमरे में शायद नहीं आता होगा, बाकी खुली आँख से मुझे दिख गया है, इसका फिजिकल है। देखिए आपको दिखा रहे हैं, जूम करके दिखा रहे हैं, आप देख लीजिए। अयो, ये रहा इसका लोगो। इसको भी रख देंगे साइड में। GR वैल्यू देखेंगे, जिससे बोलते हैं मोबाइल वाले GR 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 GR, इसका हम रीडिंग बोलते हैं, ग्राउंड रीडिंग। लैपटॉप में रीडिंग होता है, मोबाइल में GR होता है, ठीक है। ये रहा मेरा मीटर, डायट मोड में सेट है। और अरे यार लग क्यों नहीं रहा, आवाज़ आता होगा, सुन लीजिए। आवाज़ आ रहा है, और यहाँ पे 0 0 दिख रहा है। फिर सेकंड साइड ये भी 0 0 आ रहा है, मतलब शॉर्टिंग है इस जगह पे, इस एरिया में शॉर्टिंग है, इस एरिया में शॉर्ट है। देख लेते हैं एक बार, तब तक क्लिप पोस्ट करते हैं। जितना भी कंपोनेंट था मैंने सब सारे के सारे निकाल लिया, सब के सब, और साफ कर भी लिया है। वीडियो को थोड़ा पोस्ट किया था मैंने जानबूझ के, लंबा टाइम ना हो इसलिए। और अब देखेंगे इसका रीडिंग या GR जो भी समझते आप। यहाँ पर जो वैल्यू आ रहा था 0 0, वो आ रहा है क्या? वन साइड फर्स्ट
263 है, 263। दूसरा साइड 0 आ रहा है और एक साइड वैल्यू आ रहा है, मतलब मेरा शॉर्ट रिमूव हो चुका है। ठीक है, मेरा शॉर्ट रिमूव हो चुका है, बिल्कुल रिमूव हो चुका है। अब इसे हम स्टार्ट करके देख सकते हैं एक बार। और इससे पहले हम एक कैपेसिटर लगाएंगे इस जगह पे, उसके बाद ही हम इसको देखेंगे। ठीक है, और ये लाइट आ भी चुका है, देख पा रहे हैं भाइयों। ठीक कर देते हैं यहाँ से। नहीं लिया क्या यार? हाँ, ट्रिगर ले लिया और रिस्टार्ट भी हुआ। और यहाँ पर आना चाहिए नाम लॉक। अभी तक तो नहीं आया, मेरा लोड अच्छा खासा है। हाँ, आ गया ये तो। सॉरी, ये देखो, कैप्स लॉक। नाम लॉक। ठीक है, और ये इसका कीबोर्ड का वायर यहाँ पे लगा हुआ है। ठीक है, मेरा सक्सेस रिपेयर हो गया। ठीक है, अब कस्टमर को फिट करके दे देंगे। इसी तरह का अगर आपको कोई लैपटॉप डेड है या टूटा फूटा हुआ होगा, हिंजिस वगैरह या कोई भी पार्ट चेंज करना रहेगा, तो मेरा नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं और सलाह ले सकते हैं, पूछ सकते हैं। और आपको अच्छा लगे तो मेरे साथ रिपेयर के लिए कांटेक्ट भी कर सकते हैं। ठीक है, सारे स्क्रू लगा लिया है इसका। ठीक है, और सिर्फ एक स्क्रू बाकी है, और ज़्यादा टाइम ना लगे इसके लिए मैंने, ज़्यादा टाइम लग जाएगा, ज़्यादा सब स्क्रू दिखाएंगे खोलना फिट करना तो बोर हो जाएंगे, इसके लिए मैंने लास्ट का एक स्क्रू दिखाया। और बैटरी लगाना बाकी है, सॉरी, ये बैटरी भी लगा दिया मैंने। ये एक हाथ में लगता नहीं है यार। हाँ, लगता है जो है। हाँ, सही है, लग गया। अब चालू करके देखेंगे भाई साहब कुछ। और ये रहा मेरा लैपटॉप। लाइट आता हो। हाँ, लाइट दिख रहा है, छोटा सा पिंक कलर का। और बटन है, लगता है सक्सेस हो गया मेरा रिपेयर। आना चाहिए यार, बहुत मेहनत किया है। काफ़ी टाइम लिया। आ भी गया। एक स्टैंड होता तो ऐसा फिक्स लगा के रख देते हैं, सारे कुछ दिखता है इसी में। कैमरा हिलता भी नहीं, ब्लोर भी नहीं होता। आया, हो गया रिपेयरिंग। रांची, खूंटी, रामगढ़ और पुरुलिया डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत जितने भी आदमी का लैपटॉप रिपेयर करना होता है तो प्लीज़ कांटेक्ट कीजिएगा।